નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે તમારું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ માય ક્લાસમાં આજે આપણે ભણીશું ધોરણ નવ વિષય હિન્દી ગાલાસ્વાદી પોથીમાં પાઠ સાત સુરદાસ કે પદ જે પદ્ય છે અને જેના લેખક છે સુરદાસ જે પદ્ય આધારિત છે ચલો પેલો પ્રશ્ન છે સહી વિકલ્પ ચુનકર ખાલી જગ્યા ભરીએ ચલો કામ ધેનું ક્યાં તો એમાં લખો સી સ્વર્ગ કા બગીચા બીજો શ્રી કૃષ્ણ કે શરીર પર ક્યાં લગી હે તો એમાં લખો બી ધૂલ त्रिजो मधुकर किस रस को चखता है ते मल को सी कमल के कृष्ण के नेत्र के से है ते माव से ए चंचल हवे हाँ प्रश्न नंबर बे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पेरी खाली जगह में लखो नवनीत बीजी में लखो लटे त्रीजी में लखो देवता चौथी में कठूला ने पांचवी में घुटनो चलो प्रश्न नंबर त्रण छे एक एक वाक्य में उत्तर लिखे पेलो जहाज का पंछी जहाज से उठकर फिर कहाँ आता है तो लखो जहाज का पंछी जहाज से उठकर फिर जहाज पर ही आता है बिजू सूरदास के मन मधुकर को करिल फल क्यों नहीं पाता तो लख सूर्यदास के मन मधुकोर को करिल फल नहीं पाता क्यों उस क्यों उसने श्री कृष्ण भक्ति का अब रस अबुज रस चख लिया है तो सूरदास ने श्री कृष्ण को किसके समान बताया है तो लख सूरदास ने श्री कृष्ण को काम धेनु के समान बताया है चौथों श्री कृष्ण की झुलती हुई लटे कैसी लग रही है तो लोगों श्री कृष्ण की झुलती हुई लटे ऐसी लग रही है जैसे मधु पीकर भोरे मधुमंत्र हो रहे हैं पांचों सूर धन्य क्यों हुए तो सूर धन्य है क्योंकि उन्हें श्रीकृष्ण की दुर्लभ छवि के दर्शन हो गए हैं छठो बाल कृष्ण के मुख पर किसका लेप किया हुआ है तो लोगों बाल कृष्ण के मुख पर मक्खन का लेप किया हुआ है साथ में भोरा किस रस को चाव से चखता है तो भोरा कमल के रस को चाव से चखता है हमें हाँ छह प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखी है वहां सूरदास ने किस प्यासे को दुर्मति कहा है तो लोगो गंगा नदी के जल से शुद्ध और पवित्र अन्य कोई जल नहीं है जो प्यासा व्यक्ति उसे छोड़कर अपनी प्यास बुझाने के लिए कुआ खुदवाए उसे सूरदास जी ने दुर्मति कहा है बीजो सूरदास छेरी बकरी दोहने की जरूरत क्यों नहीं समझते तो सूरदास अपने प्रभु श्री कृष्ण को कामधेनु मानते इसलिए सूरदास इसलिए सूरदासहने को जरूरत नहीं समझते तो सूरदास के अनुसार सौ कल्प जीने की आवश्यकता क्यों नहीं है तो सूरदास मानते हैं कि श्री कृष्ण की दुर्लभ छवि के एक पल के लिए दर्शन भी हमें धन्य बना देते हैं ऐसे दर्शन हो जाए तो फिर सौ कल्प जीने की आवश्यकता नहीं है प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चार पांच वाक्यों में लिखिए पे सूरदास जी ने किन उदाहरणों द्वारा अपनी अनन्य भक्ति भावना प्रकट की है तो जी कहते हैं कि मैं श्री कृष्ण रूपी जहाज का पंची हूं मैं उन्हें और कहीं नहीं जा सकता श्री कृष्ण की महिमा भूलकर मैं और किसी देवता का ध्यान नहीं कर सकता श्री कृष्ण जैसा गंगा का जल मिलने के बाद मुझे कुएं का जल पीने की चाह नहीं है मेरा मन मधुकर श्री कृष्ण की भक्ति का अंबुज रस चखने के बाद अन्य किसी रस की इच्छा नहीं रखता मेरे प्रभु तो कामधेनु के समान है उनको छोड़कर मैं बकरी का दूध क्यों इस प्रकार सूरदास जी ने विभिन्न उदाहरण द्वारा अपनी भक्ति भावना प्रकट की है चलो बीजो बालक श्री कृष्ण के स्वरूप का वर्णन कीजिए बालक श्री कृष्ण की मूर्ति बड़ी मनोहर हो हे वे अपने हाथों में मक्खन लिए घुटनों के बल चल रहे हैं उनके मुंह से मक्खन लगा हुआ है उनके गाल सुंदर और आंखें चंचल हैं उनके माथे पर चंद का तिलक लगा हुआ है उनकी लट्टे सुंदर लग हैं वे अपने गले में कठुला की माला पहने हुए इस प्रकार श्री कृष्ण की छवि अत्यंत मनमोहक है सूरदास अपने आप को क्यों धन्य मानते है? हैं है सूरदास जी श्री कृष्ण के अनन्य भक्त हैं श्री कृष्ण के अतिरिक्त वे अन्य किसी का ध्यान नहीं करते श्री कृष्ण की मनमोहन छवि द्वारा उनकी आंखों में बसी रहती है છબી ઓને અનુપમ સુખ પ્રદાન કરતી હૈ શ્રી કૃષ્ણ માનતે પ્રભુ કે દર્શન હોય વ્યાકરણ આધારિત છે પેલો પ્રશ્ન છે વિરોધી શબ્દ લીખીએ સુખ તો કે દુઃખ દેવ તો કે દાનો વ્યાસ તો કે તૃપ્તિ ચારું તો કે બધા દુર્મતી તો કે સુમતિ કડુઆ તો કે મીઠા ચલો હવે પરિય વાત છે પક્ષી તો કે ખગ અને વિહગ अंबुज तो के जलज कुप तो कुआ मधुकर तो बकरी नौनी मक्खन लोचन तो नयन कंठ तो गला नख तो नाखून कर हाथ रेणु तो के धूल चारु तो सुंदर कपोल तो के दधी तो के दही लोल तो के चंचा चलो हम उपसर्ग पहचान कर लिखिए दुर्मति तो दू प्लस मति अन्य अन प्लस अन्य अनुपम अन प्लस उपा दुर्लभ दु प्लस लप सुशोभित सु प्लस शोभित अत्यंत अति प्लस अंत अनुसार अनु प्लस सा सुमति सु प्लस मति चलो हम प्रत्ये पहचान कर लिखिए अंबुज अंबु प्लस च मधुकर मधु प्लस कर मनमोह मन मोह प्लस क महात्म महात्म प्लस य चलो भाववाचक संज्ञा पहचान कर लिखिए पेला मैं लखो प्यास બીજામાં લખો સુંદરતા ત્રીજામાં સૌંદર્ય ચોથામાં આવશ્યકતા અને પાંચમા માં મહિમા ચલો હવે નિમ્નલિખિત લેખિત વાક્ય વિશેષણ પહેચાન પેલામાં લખો ઈલે પછી કટીલી અને ત્રીજામાં આવશે પ્યાસ અને ચોથામાં આવશે અનન્ય ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો આજના વિડીયો લેક્ચર માટે કે લાઈક કરશો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરશો Namari no channel subscribe and ko show